الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قابل قدر سامعين اور پردہ نشین ماں اور بہنوں, نماز کیسے پڑھیں اس ضمن میں وضو سے متعلق احکام و مسائل کا آج کا یہ تیسرا درس ہے. آج انشاءاللہ مسنون طریقے سے وضو کیسے کیا جاتا ہے یہ ہم انشاءاللہ جاننے کی کوشش کریں گے. اللہ سے دعا کرو کہ العالمین ہم سب کو سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی اور اسی طرح سے تمام اعمال اور عبادات کو انجام دینے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. اللہ فرماتے ہیں ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین, بے شک اللہ رب العالمین توبہ کرنے والے اور پاک صاف رہنے والوں سے محبت کرتے ہیں. انہی میں سے ایک چیز ہے وضو. وضو بھی صفائی اور طہارت کا ایک ذریعہ ہے. میں یہ چاہ رہا تھا کہ پچھلا کچھ سوال کروں لیکن وقت نہیں ہے, انشاءاللہ پھر کسی دن. آج میں بس اتنا صرف آپ کے ذہن میں بات رہے کہ میں نے اس سے پہلے بھی کہا تھا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی روایت کو بنیاد بنا کر کے وضو کے طریقے کو انشاءاللہ ہم جاننے کی کوشش کریں گے. چلیے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی روایت ہے, روایتوں میں یہ ہے کہ انہ سئل عن الوضوء, کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وضو کے طریقے کے بارے میں سوال ہوا, پوچھا گیا. یا بعض روایتوں میں الفاظ ہیں انہ قال الا اریکم کیف کان وضوء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. صحابہ تابعین اس سے پہلے ذہن میں ہوگا کہ صحابہ کی ایک بڑی تعداد اور تابعین کی ایک بڑی تعداد موجود تھی اور ان کے سامنے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ الا اریکم کیف کان وضوء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا میں تم کو نہ دکھلاؤں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کا طریقہ کیا تھا. راوی کہتے ہیں وہ ہوا بے فنائل مسجد, کہ وہ مسجد کے صحن میں تھے. یا بعض روایتوں میں اندہ بابل مسجد, کہ وہ مسجد کے دروازے کے پاس تھے. راوی کہتے ہیں انہو دعا بے انائن, انہوں نے ایک پانی کا برتن منگایا. بعض روایتوں میں بے وضو ان, بے وضو ان یعنی وہ برتن جس میں پانی رکھا جاتا ہے وہ برتن منگایا. راوی کہتے ہیں اظنہ سیکون فیہ مدن, میرا یہ گمان ہے کہ وہ برتن میں ایک مد پانی تھا. کتنا تھا؟ ایک مد پانی. یہ مد کیا ہوتا ہے؟ مد یہ عربوں میں ایک پیمانہ تھا, ایک برتن تھا, اس کو مد کہا جاتا تھا. تو ایک مد آج کے کلو گرام کے حساب سے یا لیٹر کے حساب سے کتنا بنتا ہے؟ وہ تقریباً 600 سوا 600 سے لے کے 650 گرام پانی. کتنا؟ 650 سے لے کر کے اور 650 گرام پانی, ایک لیٹر بھی نہیں, آدھا لیٹر سمجھ لیجئے. تو جو ہے اس میں کتنا تھا؟ ایک مد پانی تھا. اس سے بھی پتا چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, بعض روایتوں میں ہے کہ آپ وضو ایک مد سے کرتے تھے اور غسل ایک سا پانی سے کر لیتے تھے. بعض روایتوں میں ایک سا جو ہے یہ سمجھ لیجئے 4 مد کا ایک سا ہوتا. اب 6 چوک 24 اگر دیکھا جائے تو تقریباً 3 لیٹر یا 3.5 لیٹر یا 2.5 لیٹر تقریباً, 2.5 سے 2.5 یا 3 لیٹر پانی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وضو کر لیا کرتے تھے. ایک روایت میں جو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے اس میں یہ ہے کہ ایک فرق میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور کبھی آپ نے ایک فرق جو ہے ایک پیمانہ تھا جس میں 7 لیٹر پانی آتا تھا. کتنا آتا تھا؟ 7 لیٹر پانی.
उस 7 लीटर पानी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल कर लिया करते थे। और बाद रिवायत में यह है कि अम्मा आयशा और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों ने उसी 7 लीटर में वजू की जो है गुस्ल किया, 7 लीटर पानी में गुस्ल किया। तो मकसूद यह है बताना कि पानी में इसराफ नहीं होना चाहिए, सर इसराफ नहीं होना, कम से कम पानी में इंसान वजू या गुस्ल को करने की कोशिश करे, बहुत ज़्यादा इसराफ नहीं होना चाहिए। कहते हैं वह हुआ जालिसुन अलल मकाइदी, वो बैठक में बैठे, वह इंदहु रिजालुम मिन असहाबे रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आपके पास अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में से बाज साथी भी मौजूद थे। मैंने इससे पहले भी जिक्र किया था, हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे, हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे, हज़रत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वहाँ पे थे, और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी मौजूद थे वहाँ पे। फतवद्दअ, इन सहाबा के सामने वज़ू किया। कैसे वज़ू किया? कहते हैं फअफ़रगा अला कफ़ैहि सलासा मिरारिन फ़ग़सलहुमा, पानी से बर्तन से पानी लिया और अपने हथेलियों पर पानी उडेला, अपने हथेलियों पर पानी डाला और इसको 3 मरतबा धुला। पानी लिया अपने हाथ पे डाला और कहाँ तक, इसको क्या बोलते हैं, कलाई है? कहते हैं कलाइयों तक उन्होंने क्या किया, 3 मरतबा। फिर पानी लिया धुला, पानी लिया धुला, कितनी बार, 3 बार है? इलल कौइन, रावी कहते हैं कि कलाइयों तक जो है उन्होंने धुली 3 बार। सुम्मा अदखला यमीनहु फिल यनाई यानी फिल वदूई, फिर उन्होंने बर्तन में हाथ डाला, पानी लिया और उसके बाद फमद मदा सलासन वस्तन शका सलासन वस्तन सरा सलासन, पानी लिया और पानी लेकर के मुंह में डाला कुल्ली करने के लिए, नाक में पानी डाला नाक साफ करने के लिए, ठीक है। तो तीनों चीज़ें, आपने पानी लिया आधा मुंह में डाला और आधा नाक में डाला, अगर रोजे से नहीं है तो ज़रा थोड़ा ज़्यादा खींच लें, और अगर रोजे से हैं तो पानी ज़रा कम खींचें, नहीं तो क्या हो जाएगा, अंदर हलक में उतर जाएगा। तो तीनों अल्फाज हैं, यानी एक तो फमज मज़ा कुल्ली किया, वस्तन शका नाक में पानी चढ़ाया, वस्तन सरा और नाक झाड़ा, तो सीधे हाथ से पानी लेना है, आधा मुँह में डालना है और आधा नाक में डालना है, ठीक है, और उसके बाद लेफ्ट हैंड से क्या करना है, नाक झाड़ना है, ऐसा कितनी बार करना है, 3 बार, पानी लेना है और कुल्ली के लिए मुंह में डालना है और उसके बाद आधा पानी नाक में डालना है और फिर लेफ्ट हैंड से नाक साफ करना है, ये किया उन्होंने। उसके बाद सुम्मा गसला वजहहु सलासन, फिर पानी लिया और अपने चेहरे को 3 बार धुला, चेहरे को 3 बार धुला। अब चेहरा किसको कहते हैं, आप देखिए ये सर का जो बाल है, ठीक है, ये पेशानी से लेके बाल के जहां से सर का बाल शुरू होता है उससे लेकर के और ये कान तक, यानी यहां से लेके आएंगे यहां तक, ठीक है, और फिर ये कान से लेके ये कान तक, ये पूरा जो है हिस्सा क्या है, वजह में आता है, चेहरे में आता है, हाँ? तो इसको धुलना है, ठीक है ना, ये चेहरे को क्या करना है, धुलना है, पानी लिए पूरा धुलना है, हाँ? तो पानी लिए धुलिए, फिर पानी लें फिर धुलें, फिर पानी लें फिर धुलें, ठीक, ये कान से लेके ये कान तक का और बाल उगने से लेकर के और यहां तक नीचे तक, ठीक है, करना है ये। वखल्लला लहयतहु सलासन, जब चेहरा धुल रहे थे तो अपने दाढ़ी का खिलाल भी किया, ठीक है, पानी हाथ तर था और उसके बाद जो है चमड़े तक पानी पहुंचाने के लिए क्या करना है, खिलाल करना है, ठीक है ना, रगड़ना है उसको जो लगा हुआ है, अलग से पानी नहीं लेना है उसके लिए, आपने चेहरा जो धुला है वही पानी से आपको क्या करना है, दाढ़ियों में खिलाल करना है ताकि वो पहुंच जाए आपके चमड़े तक। उसके बाद सुम्मा गसला यदहुल युमना, फिर पानी लिया और अपने सीधे हाथ को धुला, पानी लिया सीधे हाथ को धुला, ठीक है, कहाँ तक, इलल मिरफकैन, कोहनियों समेत, ये क्या है, कोहनी, इसको हम कोहनी बोलते हैं ना, कोहनियों समेत यानी यहाँ तक ऊपर तक, ठीक है। अब देखिए पानी लिया आपने, पानी लेने के बाद आप अच्छे से नीचे ऊपर क्या कर लें, मल लें, ताकि कहीं जगह खाली ना रहे,
पानी एक बार लिए, मले अच्छे से यहाँ तक है, फिर पानी लिए, फिर मले, फिर पानी लें और फिर जो है अच्छे से रगड़ करके मले। फिर उसके बाद कहते हैं सुम्मा गसला यदहुल युसरा इलल मिर्फकैन, और फिर उसके बाद फिर पानी लिया और अपने लेफ्ट हाथ पे डाला है, बाएं हाथ पर, और उसको भी कैसे धुला, तीन मर्तबा धुला, ठीक है, कहां तक, कोहनियों समेत, कोहनियों तक नहीं, कोहनियों समेत तीन बार धुल लिया, हो गया। उसके बाद जो है सुम्मा मसहा रासहु व उदनई ही, फिर अपने सर का मसह किया और कानों का मसह किया, ठीक है ना, सर का मसह किया और कानों का मसह किया। तो सर का मसह कैसे करते हैं, तरीका जो बताया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आप सल्लम का तरीका यह था मसह करने का कि अब्दुल्लाह बिन जैद रजी अल्लाह तआला नु कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कर रहे थे, सुम्मा मसहा रासहु बियदैही, बियदैही दोनों हाथ, दोनों हाथ लगाना है, दोनों हाथ से क्या करना है, फअक्बला बेहमा व अदबरा, आगे से पीछे ले जाना है और पीछे से फिर वापस लाना है। कहते हैं बदा बे मुकदमे रासही, ये क्या है, ये सर यहां से शुरू होता है जहां से बाल के आपके उगे हुए हैं, यहां से, तो आप ऐसा हाथ करेंगे, ठीक है, और इस हाथ को पीछे लेके जाएंगे कहां तक, कहते हैं कि हत्ता जहबा बेहमा इला कैफाहू, ये गुद्दी तक लेके जाना है, ये जो है ना गुद्दी तक, गर्दन तक नहीं, गुद्दी तक, ठीक है, यहां तक लेके जाना है। तो आप ऐसे हाथ लेकर के गए हैं और यहां पीछे लाए। उसके बाद कहते हैं सुम्मा रद्दहुमा इलल मकानिल लदी बदा मिनहु, और फिर उसके बाद फिर उसको वापस किया वहां जहां से आपने शुरू किया था, तो यहां से शुरू किया था, ठीक है, लेके गए और फिर वापस वहीं लाए जहां से शुरू किया था। यह हो गया सर का मसे, यह हो गया सर का मसे। अब देखिए कुछ लोग कहते हैं चौथाई सर का भी मसे करे तो हो जाता, समझ रहे ना, चौथाई सर, सवाल यह है चौथाई सर क्या है, क्या माना है, सर का चार हिस्सा करो, उसमें से कौन से हिस्सा, अगला हिस्सा कि पिछला हिस्सा कि राइट में कि लेफ्ट में, कौन सा हिस्सा करना है, हैं, सर का चौथाई हिस्सा, ठीक है। तमाम के तमाम फुकहा इस बात पर मुत्तफिक हैं कि अफजल यह है कि पूरे सर का मसह किया जाए, इसलिए कि कुरान में भी अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, वमसहु बिरूसिकुम, अपने सर का मसह करना है, ठीक है, सर यहां से लेके और यहां तक का हिस्सा सर ही कहलाता है, तो पूरे सर का मसह करना है, ना कि चौथाई सर का। अच्छा, जो लोग चौथाई सर का कहते हैं वो कहते हैं कि लफ्ज़े बे जो है ये तबईज, ये बहरहाल एक अरबी ग्रामर की चीजें हैं, वो आपके दिमाग के बाहर जाएंगी, तो बहरहाल इसलिए मैं उस पर ना बहस करते हुए इतनी बात कहूंगा कि देखिए कुरान अजीज के अंदर अल्लाह ताला ने खास तौर से तयम्मुम के बारे में एक बात कही, फतयम्ममु सईदन तय्यबन फमसहु बिवुजूहिकुम वअयदीकुम, कि जब तयम्मुम करो तो क्या करना है, हाथ मारना है और उसके बाद चेहरे और हाथ पर क्या करना है, मसे करना है, चेहरे और हाथ पर। तो यहां भी क्या कहा, फमसहु बिवुजूहिकुम, अब कोई कहे चौथाई चेहरे का मसे करना है तो चल जाता, तो वहां बिरूसिकुम से मुराद अगर चौथाई सर लेते हैं तो यहां बिवुजूहिकुम से मुराद क्या लेना पड़ेगा, चौथाई चेहरा। तो बोले तो यहां ऐसा लगा लिए तो हो जाता, नहीं होता, या इधर ऐसा कर लिए तो हो जाता, नहीं, पूरे सर पे, पूरे चेहरे के ऊपर आपको हाथ फेरना है जब आप तयम्मुम कर रहे हैं तो, ठीक है, ये असलन जवाब है। तो खास तौर से अल्लाह इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी भी एक हदीस में ये बात साबित नहीं है कि आपने सर के बाज हिस्से का मसह किया है, किसी भी सही हदीस के अंदर यह चीज मौजूद नहीं है, ठीक है। हाँ, इतना जरूर है, इतना जरूर है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है कि आप सल्लम जब पगड़ी पहने रहते थे, जब आप पगड़ी पहने रहते थे तो मसे कैसे करते थे, पेशानी के ऊपर, अब ये खुला हुआ है इतना, तो पेशानी के ऊपर तो हाथ लेके गए लेकिन उसके पगड़ी के ऊपर से लेके जाते थे फिर वापस लाते थे, तो पगड़ी पहने में आपने पगड़ी उतारा नहीं, और ना ही ऐसा हुआ कि खाली पेशानी पे करके छोड़ दिया, तो जब पगड़ी के ऊपर आपने हाथ फिराया तो इसका मतलब यह हुआ कि पूरे सर का आपने किया है, समझ रहे, पूरे सर का मसे किया हुआ है। तो कहते हैं कि मसे का जो मामला है वो ये है कि पेशानी, सिर्फ पेशानी काफी नहीं है, इब्ने उसैमैन कहते हैं सिर्फ पेशानी काफी नहीं है, लिअन्नहु मसहा अलल इमामती,
इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पगड़ी के ऊपर मसह किया, सर खुला नहीं था इसलिए पगड़ी के ऊपर मसह कर लिया। ठीक है, तो ये हो गया मसह का तरीका, समझ में आ गया ना। यहां से शुरू करना है, पीछे लेके जाना है और फिर रिटर्न लेकर के आना है। अब रह गया कान का मसला। सुनन तिर्मिजी के अंदर, सुनन नसई में अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर का मसह किया और कान का, कैसे? कहते हैं कि बातिहनेमा बिस्सबाहतैन, इसको हम क्या बोलते हैं? शहादत की उगली है, इसको बोलते हैं शहादत की उगली। तो कहते हैं कान के अंदरूनी हिस्सा, ये क्या है? कान का अंदरूनी हिस्सा, ये जो एरिया है पूरा कान का, ठीक है, ये इस उगली से कान के अंदरूनी हिस्से पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसह किया। और उसके बाद कहते हैं कि वज़ाहिरेमा बे इबहामई, इस अंगूठे को इबहाम बोलते हैं अरबी में, ठीक है, इबहाम बोलते हैं अंगूठे को। ये क्या है? इसको इबहाम बोलते, इसको जो है सब्बाबा बोलते या सब्बाहा बोलते हैं, इसको बोलते हैं उस्ता, ठीक है, और इसको बिनसिर, ये उगली को बिनसिर बोलते हैं अरबी में, और इसको खिनसिर बोलते हैं। खिनजीर नहीं समझ लेना, खिनसिर स्वाद से है। तो ये खिनसिर है, ये बिनसिर है, ये उस्ता है, और ये शहादा है, और ये क्या है? इबहाम है। तो अल्लाह के नबी वसल्लम के ताल्लुक से अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास कहते हैं कि आपने उगलियों से, शहादत की उगली से आपने कान के अंदरूनी हिस्से का मसह किया, और इबहाम से वदाहिरहमा बे इबामई है, और कान के बाहर का हिस्सा आपने अंगूठे से किया, ठीक है, इबहाम से, ठीक है। ऐसा कर लीजिए, कितनी बार करना है? हाँ, सर का मसह, कान का मसह कितनी बार करना है? एक बार करना है, ठीक है ना, एक बार करना है। और ऐसा नहीं है आपने पानी लिया सर के मसह करने का, फिर कान के मसह के लिए अलग से पानी लेने की जरूरत नहीं है, याद रखिए, ठीक है, बिल्कुल अलग से लेने की जरूरत नहीं है। तो फिर उसके बाद अब कान का मसह हो गया। एक चीज और याद रखिए इसमें, यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह भी साबित है कि लकीद बिन सबुरा रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इजा तवज़अता फखलिल अल असाबिआ, जब तुम वजू करो तो अपने उंगलियों में खिलाल कर लिया करो, है, उंगलियों में खिलाल। अभी आप जब हथेली धुल रहे थे तो क्या करना है? ऐसा ऐसा धुल लेना है, ठीक है ना, ताकि ऐसा ना हो कि उंगलियों के दरमियान आपके सूखा रह जाए, ठीक है। एक रिवायत में तो ये अल्फाज हैं, और दूसरे रिवायत के अंदर ये अल्फाज हैं जो तिर्मिजी के अंदर किताबु तहारा में है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इजा तवज़अता फखलिल बैन असाबिई यदैका व रिजलैका, कि जब तुम वजू करो तो अपने हाथ, दोनों हाथों के उंगलियों के दरमियान और दोनों पैरों के उंगलियों के दरमियान क्या कर लो? खिलाल कर लिया करो, ठीक है। तो उंगलियों में और पैर, जब आप पैर धुलेंगे तो उसमें भी क्या करना है? खिलाल कर लेना है, ठीक है, खिलाल कर लेना है। उसके बाद कहते हैं सुम्मा गसल रिजलैही सलासन इलल काबैन, और फिर उसके बाद तीन बार अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दाहिना पैर धुला, सीधा पैर तीन बार, कहां तक? इलल काबैन, टखनों समेत, हां, टखना जो आपके पैर की उभरी हुई हड्डी है, हाँ, ये उभरी हुई जो हड्डी है वो समेत, यानी उसके ऊपर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, कितने बार? तीन बार। और क्या करना है? खिलाल भी करना है, ठीक है ना, खिलाल यानी आप अपने उंगलियों से क्या करना है, ये पैर है, पैर के उंगलियों के दरमियान क्या कर लेना है? पानी पहुंचाना है, ठीक है ना, वो कर लेना है। तो उसके बाद फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उल्टा, यानी जो है लेफ्ट, बायां पैर, फिर उसके बाद कितने बार धुला? तीन बार धुला, ठीक है, ये बात समझ में आ गई। उसके बाद अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास, अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, वअलमू अन्नल उज़नैन मिनर रास, याद रखो कि कान भी सर में शामिल है, कान भी किस में शामिल है? सर में शामिल है, यानी बताना यह मकसूद है कि कान के मसह के लिए अलग से पानी लेने की जरूरत नहीं है, वो सर ही का हिस्सा माना जाता है, ठीक है, सर ही का माना। उसके बाद रावी कहते हैं, फलम्मा फरगा मिन वुजूही तबस्सम, जब हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु वजू से फारिग हो गए तो मुस्कुराए, वजू से फारिग होने के बाद मुस्कुराए, फकाला हल तदरून मिम्मा ज़हिक्तु,
कहा तुम लोग जानते हो कि मैं मुस्कुराया क्यों? कहा कि नहीं। काला तवद्दा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमा तवद्दातु सुम्मा तबस्सम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही वजू किया जैसे कि मैंने अभी करके तुमको दिखाया। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजू किया उसके बाद आप मुस्कुराए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए। और उसके बाद फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन तवद्दा नहवा वजूई हाजा, मैंने जैसा वजू करके तुमको बताया है ऐसा तुम में से जो भी वजू करेगा, सुम्मा सल्ला रकअतैन, और फिर जाकर के दो रकात नमाज पढ़ेगा, ला युहद्दिस फीहिमा नफ्सा, और उसमें अपने खुद से बात नहीं करेगा। कहने का मकसद है दिल लगा के ध्यान से नमाज पढ़ेगा, कोई ख्याल जो है उसके जहन में ना आए। गफर अल्लाहु मा तकद्दमा मिन ज़म्बी, तो अल्लाह ताला उसके पिछले सारे गुनाहों को माफ कर देते हैं। ठीक है, ये जो है हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने वजू का तरीका बताया। अब देखिए एक चीज और है इसमें, इमाम तिर्मिजी रहमतुल्लाह अलैह ने अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से लिखा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजू के बारे में अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, तवद्दा मर्रतन मर्रतन, एक बार अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम आजा को एक एक बार धुला, समझ ना, हथेली भी एक बार धुली और चेहरा भी एक बार धुला, कुल्ली और नाक में पानी भी एक मर्तबा डाला, पैर भी एक मर्तबा धुला। ठीक है, सर का मसे तो एक ही बार करना है, तमाम आजा आपने एक एक बार धुला। अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं मैंने देखा तो आपने आजा को मर्रतैन मर्रतैन दो दो बार धुला हुआ है। अब्दुल्लाह बिन जैद कहते हैं अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवज्जा, कि मैंने ये देखा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजू किया, फगसला वजहु सलासन, चेहरे को तीन बार धुला, वगसला यदैहि मर्रतैन मर्रतैन, और अपने दोनों हाथों को दो दो बार धुला, व मसहा बिरासिही, सर का मसह किया एक बार, वगसला रिजलैहि मर्रतन मर्रतैन, और जो है दोनों पैरों को दो दो बार धुला। इससे जो है अहले इल्म ने यह कहा है कि सबसे अदना दर्जा क्या है, तमाम आजा को एक एक बार धुलाएं, लेकिन कोई जगह सूखी ना बचाए। हाँ, अगर एक बार में भी धोने से काम बन जाए, पानी कम है थोड़ा सा है, या सर्दी बहुत ज्यादा है, हिम्मत नहीं हो रही है, तो हाथ में लगा हुआ है तो जरा रगड़ रगड़ के अच्छे से हर जगह पानी पहुंचा लो, दोबारा जो है हाथ वो ठंडा पानी ना लगाना पड़े। हाँ, तो यह है कि एक बार भी आप कर सकते हैं, दो दो बार भी कर सकते हैं, अफजल क्या है तीन तीन बार, उससे ज्यादा नहीं, उससे ज्यादा नहीं कर सकते हैं। बाद लोगों का तरीका क्या रहता, तीन बार हाथ धुल लिए और उसके बाद फिर टोटी खोल के ऐसा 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 तीन बार कर लेते हैं, फिर टोटी खोल के ऐसा ऐसा, ये कितने बार हो गया, तीन बार तो हो गया एक्स्ट्रा, उसके बाद अलग से फिर तीन बार, तो छह छह बार हो जाता है। ये तो सुन्नत के बिल्कुल खिलाफ है, ये सुन्नत के बिल्कुल खिलाफ है, ऐसा बिल्कुल करना नहीं चाहिए। इसी तरह से एक चीज और याद रखिए कि नाफे रहमतुल्लाह, नाफे ताबेई हैं, हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के शागिर्द हैं। बड़ी प्यारी बात कहते हैं, वो कहते हैं कान इब्न उमरा इजा तवद्दा नज़हा फरजा, कि अब्दुल्लाह इब्न उमर जब वजू कर लेते थे तो अपने शर्मगाह के ऊपर छींटे मार लिया करते थे पानी का, समझ ना, पानी का छींटा मार लिया करते थे, कहां, यहां जो है शर्मगाह के पास कपड़े पे ऊपर से छींटा मार लिया करते थे। ठीक है, तो यह भी कर लेना चाहिए, खास तौर से वो लोगों को जरूर जो शक के अंदर मुब्तला रहते हैं, पता नहीं तहारत से आया पेशाब तो नहीं टपक गया, तो जिनको शक हो शुबहात हो तो उनको क्या कर लेना चाहिए, वहां पे छींटा जरूर मार लेना चाहिए। ठीक है, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक आदमी आया, उसने शिकायत की, कहा कि ऐसा है जब मैं नमाज में जब नमाज पढ़ने लगता हूं वजू करने के बाद, तो होता यह है कि मुझे ऐसा ख्याल आता है कि शर्मगाह के पास मुझे तरी महसूस होती है, ऐसा ख्याल वसवसा आता मेरे दिल के अंदर कि शर्मगाह के पास कुछ तो, यानी पेशाब निकल गया, कुछ तो हो गया, तरी महसूस होती है। तो आपने क्या फरमाया, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने, قاتل الله الشيطان انه يمس ذكر الانسان في صلاته ليريه انه قد احدث, कहा कि देखो अल्लाह रब्बुल आलमीन शैतान को हलाक करे, एक इंसान जब नमाज में खड़ा होता है तो शैतान जो है उसके शर्मगाह के ताल्लुक से उसको वसवसा दिलाता है कि उसका वजू टूट गया, उसका वजू टूट गया, तरी लग रही है, थोड़ा सा गीला लग रहा है,
तो अब वो पूरी नमाज वही सोचता रहेगा कि करें तो क्या करें। तो कहते हैं फैजा तवद्दअता फंजह फर्दक बिलमा, जब तुम वजू कर लिया करो तो फिर जो है तुम अपने शर्मगाह पर छींटे मार लो। फैन वजत्ता कुलता हुआ मिनल मा, और जब तुम नमाज में चले जाओगे और फिर वही ख्याल पैदा होगा कि अरे कुछ तो तरी महसूस हो, तुम्हारे दिल में क्या आएगा, अब भी तो मैंने छींटा मारा था तो उसकी वजह से भीगा है, समझिए ना। तो अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास कहते हैं जब तुमने छींटा मार लिया तो गीला तो हो गया ना, अब नमाज में ख्याल आया पेशाब तो नहीं निकला, नहीं तुम्हारे दिमाग में फौरन आएगा अब भी मैंने पानी का छींटा मारा था उसी की तरी है वो, तो क्या हो जाएगा वसवसा खत्म हो जाएगा। तो कहते हैं फ़फ़अल रजुल ज़ालिक फ़ज़हब, उस इंसान ने वो अमल अपनाया और इस तरह से वो वसवसा और ख्यालात जो उसके दिल में पैदा होते थे वो खत्म हो गया, ठीक है वो वसवसा खत्म हो गया। और अच्छा उसके बाद जो है एक आखिरी बात और बात खत्म करते हैं कि वजू के बाद क्या करनी है, दुआ पढ़नी है, ठीक है ना, दुआ पढ़नी है। वजू शुरू करने से पहले, इससे पहले बताया था नियत करना जरूरी है, नियत बोलना नहीं है, इरादा करना है। नंबर दो बिस्मिल्लाह पढ़ना है, ठीक है ना, बिस्मिल्लाह कहना है, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम नहीं करना है, और फिर वजू करना है। अब सवाल यह है दौराने वजू कोई दुआ है, कोई दुआ नहीं है, याद रखिए वजू करते हुए कोई दुआ नहीं है। बहुत सारे लोगों ने नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करके कई सारी दुआएं लिखी हैं, लेकिन कोई भी दुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दौराने वजू साबित नहीं है, याद रखिए। इसी तरह से वजू के बाद कौन सी दुआ पढ़ी जाएगी, सही मुस्लिम के अंदर, सही मुस्लिम में हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी हैं, वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या फरमाया, मा मिनकुम मिन अहदिन यतवद्दा फयुसबिगुल वुदुआ, तुम में से कोई भी इंसान मुकम्मल कंप्लीट तरीके से वजू कर ले, सुम्मा यकूल फिर कहे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, इतना सही मुस्लिम की रवायत। तो क्या होगा, इल्ला फुतिहत लहु अबवाबुल जन्नति समानियतु यदखुलु मिन अय्यहा शाआ, तो उसके लिए जन्नत के आठों दरवाजे खोल दिए जाते हैं जिसमें से भी चाहे दाखिल हो जाए, ठीक है। यह सही मुस्लिम की सबसे मुस्तनद जो है रिवायत है दुआ के ताल्लुक से, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, ठीक है। अब इसी रिवायत को इमाम तिर्मिजी ने जब नकल किया उसमें एक अल्फाज बढ़ा दिए, क्या, अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीना वजअलनी मिनल मुततहिरीन। हाफिज ने हजर रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं ये अल्फाज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है, ये इमाम तिर्मिजी ने इजाफा किया हुआ है, और अल्लामा अल्बानी कहते हैं कि नहीं ये इजाफा सही है। तो पता क्या चला कि बाज अहले इल्म कहते हैं अल्लाहुम्मा जअलनी पढ़ना चाहिए, बाज कहते हैं पढ़ना नहीं चाहिए, नबी से साबित नहीं है। तो साबित क्या हुआ, सिर्फ अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, ठीक है, यह दुआ साबित है। एक दुआ और साबित है, सुबहानका अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक, वजू के बाद यह दो दुआ साबित है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। यहाँ एक चीज़ और याद रखें, बाद लोग जब दुआ पढ़ते हैं तो उंगली आसमान की तरफ उठा के पढ़ते हैं, उंगली आसमान की तरफ उठा के पढ़ते हैं, दुआ पढ़ते वक्त उंगली से इशारा करना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है, और ना ही दौराने वजू कोई दुआ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। तो वजू का तरीका इख्तसार के साथ मैंने आपके सामने रख दिया, दुआ भी बता दी, इंशाल्लाह प्रैक्टिकल में अगले हफ्ते हम क्या करेंगे, वहाँ कैमरे के सामने या यहीं पे ले लेंगे, ठीक है, बताते हुए, तो ये आसानी हो जाएगी। और उसके बाद वजू के कुछ अहकाम व मसाइल जो हैं बुनियादी तौर से, बहुत सारी चीज़ें और भी हैं जो आपके सवालात हैं दिल के अंदर बहुत सारे वजू के ताल्लुक से, तो वो इंशाल्लाह फिर हम रखने की कोशिश करेंगे अगले में, वक्त बचा तो इंशाल्लाह, ठीक है। अल्लाह से दुआ है कि लाल आलमीन हम सबको समझने अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।